Assalamu alaikum. I am Dr. Samia Jamil. Today we will talk about the lung physical examination. इसकी मैंने एक लंग की प्रॉपर एग्जामिनेशन की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया और इसके अलावा नेल क्लबिंग की वीडियो दी है जो हमारे पास लंग फिजियोलॉजी में इंपॉर्टेंट है. सो विल स्टार्ट. लंग एग्जाम में हमारे पास परकशन होती है. परकशन में हम आगे फर्दर पूरा डिस्कस करेंगे कि हम किस तरह से परकशन करते हैं. इसमें कहते हैं फिंगर अगेंस्ट थॉरैक्स रखते हैं और देन टैप करते हैं. अब जब हम परकशन करते हैं ना, तो हम पेशेंट को सीधा बैठने का भी कह सकते हैं, लेटने का भी कह सकते हैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन. और जो हमारे पास राइट हैंड की मिडल फिंगर होती है, इसे हम कहते हैं कि ये प्लेक्सर है. और लेफ्ट हैंड की मिडल फिंगर को हम कहते हैं प्लेक्सीमीटर. और प्लेक्सीमीटर को हमेशा हम थॉरैक्स के ऊपर रखते हैं, यानी जो उसका बोनी एज होता है उस पर रखते हैं. किसी भी अगर फॉर एग्जाम्पल रिप है उसके ऊपर हम प्लेक्सीमीटर रखते हैं और प्लेक्सर से फिर हम टैप करते हैं. तो फिर हमारे पास साउंड आती है. ये हम फर्दर आगे प्रोग्रेशन में देखते हैं कि नॉर्मल साउंड किस तरह की होती है और एबनॉर्मल किस तरह की होती है. फिर हमारे पास एक चीज है ऑस्कल्टेशन. ऑस्कल्टेशन में हम थ्रू स्टेथोस्कोप आवाज सुनते हैं. हम पेशेंट को बैठने का कहते हैं अगेन, और हम उसे नॉर्मल ब्रीथ करने का कहते हैं और स्टेथोस्कोप लगाते हैं और अपर मिडल और लोअर फील्ड ऑफ लंग्स में हम सुनते हैं कि आवाज कैसी आ रही है सांस लेने की. फिर एक फ्रेमिटस है. फ्रेमिटस आगे हम डिस्कस करते हैं कि क्या चीज है. फिर एक है पेक्टोरिलोक्वाई. ये भी एक हमारे पास लंग एग्जाम है, इसे अभी हम आगे डिस्कस करते हैं. सबसे पहले हम देखते हैं परकशन में क्या होता है. अब जो हमारे पास परकशन आया नॉर्मली जो होती है ये रेजोनेंट होती है. रेजोनेंट लाइक एम्प्टी बैरल की तरह की आवाज आती है. अब ये आवाज इसलिए आती है कि लंग्स में हमारे पास एयर होती है और दैट प्रोड्यूस अ हॉलो साउंड. तो जब हम प्लेक्सर और प्लेक्सीमीटर के थ्रू रिब पे रख के प्लेक्सर के थ्रू उसे डबल टैप करते हैं तो हमारे पास परकशन की आवाज जो आती है रेजोनेंट आती है, जो हमारे पास नॉर्मल साउंड है. लेकिन अब नॉर्मल साउंड अब दो टाइप्स की होती है, डल भी हो सकती है और इसके अलावा हाइपर रेजोनेंट भी होती है. अब जो हमारे पास डल साउंड होती है वो क्यों होती है कि अगर फॉर एग्जाम्पल जो एयरी स्पेस था इन लंग्स उसे कोई चीज फिल कर दे तो वो हमारे पास साउंड जो है वो चेंज हो जाएगी रेजोनेंट से डल की तरफ. तो अगर फॉर एग्जाम्पल फ्लूइड चेंज कर रहा है प्लूरल एफियन में तो भी हमारे पास साउंड जो है डल हो जाएगी परकशन की. और अगर निमोनिया में कंसोलिडेशन होती जा रही है लंग एरिया में तो भी हमारे पास परकशन साउंड जो है वो रेजोनेंट हो जाएगी. और अब जो दूसरी होती है एबनॉर्मल टाइप, वो हमारे पास हाइपर रेजोनेंट होती है. अब रेजोनेंट वाली में तो एम्प्टी बैरल में एयर थी इसलिए हॉलो साउंड सुनाई दे रही थी तो वो रेजोनेंट थी. अगर फॉर एग्जांपल एयर ट्रैप्ड हो जाए, निमोथोरेक्स में एयर ट्रैप्ड होने के चांसेस होते हैं, एम्फाइसीमा में एयर ट्रैप्ड होने के चांसेस होते हैं. तो जब एयर ट्रैप होगी तो वहां पे हमारे पास जो साउंड आएगी वो हमारे पास हाइपर रेजोनेंट आएगी. नेक्स्ट पे हमारे पास ऑस्कल्टेशन है. इसमें हम करते हैं पुट द स्टेथोस्कोप एट द बैक ऑफ द पेशेंट एंड आस्क हिम टू एक्सहेल एंड इनहेल नॉर्मली. अब इसमें हम एक दफा स्टेथोस्कोप को बैक पे रख के भी इनहेल और एक्सहेल करने का कह सकते हैं और फ्रंट पे रख के भी इनहेल और एक्सहेल करने का कह सकते हैं. अब नॉर्मल ऑस्कल्टेशन में जो साउंड आती है वो हमारे पास वेसिकुलर साउंड होती है. वेसिकुलर ब्रीदिंग का मतलब ये होता है कि उसमें जो इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी इंटरवल्स है ना वो दोनों तकरीबन इक्वल होते हैं. इसे हम वेसिकुलर ब्रीदिंग कहते हैं और ऑस्कल्टेशन में नॉर्मल हमें वेसिकुलर ब्रीदिंग सुनाई देती है. लेकिन अगर फॉर एग्जांपल लंग में कोई प्रॉब्लम है, कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन है ऑफ लंग की, तो जिस साइड पे पैथोलॉजिकल कंडीशन होगी या जिस एरिया में पैथोलॉजिकल कंडीशन होगी वहां पे जो लंग की साउंड्स हैं वो डिक्रीज कर जाएंगी. मतलब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखने के लिए कि हमेशा जहां भी कोई एब्नॉर्मेलिटी होगी वहां पे लंग की साउंड जो है वो हमेशा डिक्रीज कर जाएंगी ऑन इफेक्टेड एरिया. फिर अब नेक्स्ट हम बात करते हैं एडवेंटिशियस लंग. इसका मतलब है कि जो नॉर्मल लंग साउंड है वो कौन कौन सी हैं. एक है हमारे पास रीज आती है, फिर रोंकाई आते हैं, स्ट्राइडर आता है, ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड्स आती हैं और फिर रेल्स आते हैं. इन्हें हम फर्दर डिस्कस कर लेते हैं. अब वीज जो है ना, वीज एयर फ्लो थ्रू द नैरोड ब्रोंकाई अगर हो तो उसे हम वीज कहते हैं. अब यूजुअली क्या होता है, ये इंस्पायरेटरी भी हो सकता है और इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी दोनों भी हो सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम इंस्पायरेटरी होता है. अब वीज का क्लासिक कास्ट क्या है, एस्थमा. अब हम एस्थमा से इसे याद रखने की कोशिश करते हैं कि क्यों नैरो ब्रोंकाई से हमारे पास वीज आती है. एस्थमा में याद रखें कि वीज साउंड जो है वो कहाँ आती है, एस्थमा में. एस्थमा में अब जो है वहां पे इन्फ्लेमेशन हो जाती है किसी भी लंग एरिया की ड्यू टू एलर्जन. तो अगर फॉर एग्जाम्पल वहां पे नैरोइंग हो जाएगी, वहां पे इन्फ्लेमेशन की वजह से नैरोइंग हो जाएगी तो नैरो ब्रोंकाइस होंगे वो हमेशा वीज शो करेंगे और वीज किस में होता है, एस्थमा में. इसके अदर काजेस में हार्ट फेलियर आता है, कार्डियक एस्थमा आता है, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस आता है. और अगर फॉर एग्जांपल लोकलाइज्ड अगर किसी जगह पे वीज है, मतलब ये सारे
हमारे पास रेस्पिरेटरी ट्रैक में नहीं आ रही, सिर्फ एक लोकलाइज जगह पे वीज आ रही है, तो उसके काज जो होंगे वो हमेशा ट्यूमर होंगे। ये हमारे पास एक एमसीक्यू आता है कि अगर फॉर एग्जांपल सिर्फ एक स्पेसिफिक जगह पे वीज साउंड आ रही है, पूरे लंग एरिया में नहीं आ रही, तो उसका कॉज क्या है? तो उसका कॉज हमेशा ट्यूमर होगा, क्योंकि ये एक लोकलाइज ऑब्स्ट्रक्शन काज करेगा, वहां पे लोकलाइज नैरोइंग करेगा। फिर हमारे पास नेक्स्ट चीज है रोंकाई। अब रोंकाई क्यों आते हैं कि सिक्रीशन इन द लार्ज एयरवेज अगर आ जाती है तो वहां पे रोंकाई आएंगे। अब हमारे पास रोंकाई में कोर्स ब्रेथ साउंड आएंगी, और इसका क्लासिक का जो है सीओपीडी है। मतलब अगर फॉर एग्जांपल वो किसी पेशेंट में कहे कि रोंकाई सुनाई दे रहे हैं, मतलब कोर्स ब्रेथ साउंड सुनाई दे रही हैं, तो आपका डायग्नोसिस फौरी तौर पे सीओपीडी की तरफ जाना चाहिए। फिर एक है हमारे पास ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड। एक हमने पीछे पढ़ी वेसिकुलर ब्रेथ साउंड जो नॉर्मल होती है, ये है ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड। इसमें हाई पिच लंग साउंड आती है, एयर फ्लो थ्रू द ट्यूब, ऐसे लगता है जैसे कहाँ कहीं किसी ट्यूब से जो है वो एयर फ्लो कर रही है। अब इसका डिफरेंस क्या है कि लॉन्गर एक्सपायरेटरी फेज देन नॉर्मल। मतलब मैंने पहले बताया कि जो नॉर्मल ब्रेथ साउंड है, वेसिकुलर ब्रेथ साउंड है, उसमें एक्सपायरेटरी और इंस्पायरेटरी फेज जो होते हैं वो दोनों तकरीबन इक्वल होते हैं। लेकिन अगर फॉर एग्जाम्पल किसी जगह पे आपको लगे कि एक्सपायरेटरी फेज बड़ा हो गया है, तो वो हमारे पास ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड होती हैं। और ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड हम देखते हैं कहाँ पे? निमोनिया में देखते हैं विद कंसोलिडेशन। अगर फॉर एग्जाम्पल निमोनिया है और कंसोलिडेशन हुई है, तो वहां पे ब्रेथ साउंड जो होंगी ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड। फिर हम नेक्स्ट स्टार्टर की बात करते हैं। अब हमारे पास जो नॉर्मल वीज था, जो हमारे पास एस्थमा में शो हो रहा था ना, वो वहां पे कह रहा था कि वो मोस्ट ऑफ द टाइम जो होता है एक्सपायरेटरी होता है। मतलब वीज एक्सपायरेटरी होती है, वो बहुत कम चांसेस होते हैं कि वो इंस्पायरेटरी हो। लेकिन अगर फॉर एग्जांपल इंस्पायरेटरी वीज हो तो हमारे पास स्टार्टर के चांसेस भी होते हैं। तो हमारा डायग्नोसिस दो में चेंज हो जाएगा, मतलब डिफरेंशियल डायग्नोसिस बनेंगे। अगर इंस्पायरेटरी वीज आ रहा है, एक हम कहेंगे कि एस्टमा भी हो सकता है, स्टाइडर भी हो सकता है, लेकिन अगर इंस्पायरेटरी ही है तो स्टाइडर होने के चांसेस ज्यादा हैं। और ये यूजुअली लोडस ओवर नेक होता है। अब ये नेक पे लोडस क्यों होता है? कि यहाँ पे पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ लेरेंक्स और ट्रेकिया हुई होती है स्टाइडर में। वो तो हमारे पास एस्थमा एयरवे का प्रॉपर प्रॉब्लम था, लेकिन यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन हुई हुई है प्रॉपरली लेरेंक्स या ट्रेकिया की। इस वजह से सिर्फ हमें इंस्पायरेटरी वीज सुनाई देगी जो स्टाइडर में होती है। अब इसके कॉजेज क्या है? इसमें हमारे पास लेरेंगोट्रेकियाटिस है जो ग्रुप है, ये हमारे पास वायरल इन्फेक्शन है। और मतलब इसमें बेबी को कोल्ड हो जाएगा, और एक स्वेयर किस्म का कोल्ड हो जाएगा इसमें। और ये जो है हमारे पास ये क्या कॉज करती है? स्टाइडर कॉज करती है, इसमें इंस्पायरेटरी वीज होती है। फिर हमारे पास एपिग्लॉटाइटिस आता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द पेशेंट हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा से वैक्सीनेटेड होते हैं, तो उसमें एपिग्लॉटाइटिस होने के चांसेस कम होते हैं। तो अगर फॉर एग्जांपल कोई बच्चा इंस्पायरेटरी वीज के साथ आ रहा है, स्टाइडर के चांसेस हैं, तो मोस्ट कॉमन उसमें जो कॉज होगा ना वो लेरेंगोट्रेकियाटिस होगा। इसके अलावा अगर रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस है, और एब्सेस जो है वो बड़े होके प्रेशर डाल रही है, और वहां पे एयरवे नैरो हो गया है जिसकी वजह से इंस्पायरेटरी वीज आ रही है, तो भी स्टार्टर होने के चांसेस होते हैं। और अगर डिफ्थेरिया में वहां पे एबनॉर्मल वाइटिश मेम्ब्रेन बन गई है इन एयरवे, और वो नैरो कर रही है पाथ को, जिसकी वजह से वीज सुनाई दे रहा है इंस्पायरेटरी, तो भी स्टार्टर होने के चांसेस। नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये है हमारे पास पेक्टोरिलोकोई। इसमें क्या होता है कि इसमें साउंड ओवर चेस्ट थ्रू द स्टेथोस्कोप। अब नॉर्मली आपने स्टेथोस्कोप लगाया है और आप पेशेंट से कहें वो बोले, तो जो उसके बोलने की आवाज है वो कभी भी आपको बिल्कुल प्रॉपर और क्लियर सुनाई नहीं देगी। और अगर आपको उसकी आवाज बिल्कुल प्रॉपर और क्लियर सुनाई दे जो वो बोल रहा है, तो वो हमारे पास ब्रोंकोफोनी का फिनोमेना होगा। इसे हम कहेंगे कि यहाँ पे जो फिनोमेना है, इसकी ये पेक्टोरेलोकोई की जो फर्दर सब टाइप्स है उसमें ब्रोंकोफोनी है, तो जिसमें वॉइस जो होती है वो लाउडर और क्लियरर सुनाई देती है स्टेथोस्कोप के साथ। अगर फॉर एग्जांपल विस्पर्ड पेक्टोरेलोकोई होए, तो इसमें क्या होता है कि अगर फॉर एग्जांपल आप स्टेथोस्कोप लगाएं और पेशेंट से कहें वो बोले 1 1 1, तो आपको जो है मफल साउंड सुनाई देंगी। लेकिन अगर एबनॉर्मल है तो आपको 1 1 1 स्टेथोस्कोप के थ्रू बहुत प्रॉपर सुनाई देगा। लेकिन आपको जस्ट मफल साउंड सुनाई दे रही है, तो इसे हम कहते हैं कि जी वहां पे विस्पर्ड पेक्टोरेलोकोई है। फिर एक होती है हमारे पास एगोफोनी, कि हम पेशेंट से बोलते हैं कि वो बोले ई, और आपको साउंड सुनाई देगी लाइक आ, तो ये हमारे पास ईगोफोनी का साइन आ जाता है। और अब हमारे पास पेक्टोरिलोकोई की जो कॉजेज हैं, ये होता क्यों है? इफ्यूजन में होता है और कंसोलिडेशन में होता है। मतलब इसमें हमारे पास वॉइस जो होती हैं चेंज होती हैं, उन्हें एक प्रॉपर एरिया मिल जाता है ट्रांसपोर्ट के लिए, या फ्लूइड मिल जाता है, या कोई सॉलिड कंसोलिडेशन में मिल जाता है, जिसकी वजह से हमारी साउंड को प्रॉपरली एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए एक प्रॉपर पाथवे मिल जाता है, तो हमें साउंड जो है वो लाउडर और क्लियर सुनाई देती हैं।
in bronchophony in pectoraloquia. फिर हम फ्रेमिटस देखते हैं। अब फ्रेमिटस हम इस तरह से चेक करते हैं कि हम पेशेंट को लिटा देते हैं, बिठा देते हैं, जैसे भी हमने लंग एग्जामिनेशन कर रहे हैं। फिर हम पेशेंट से कहेंगे कि वो बोले 3 3 3 या 1 1 1, और हम जो हमारे हाथ की अल्नर साइड है उसे हम जो हमारे पास स्पेसिस हैं, इंटरकॉस्टल स्पेसिस हैं, उनके दरम्यान में हम लंग को हाथ को रखेंगे लंग के ऊपर, और पेशेंट से कहेंगे वो बोले 3 3 3। और पहले हम नॉर्मल साइड पे, अगर राइट साइड पेशेंट की नॉर्मल है तो राइट साइड पे हम रख के नॉर्मल फील कर लेंगे कि कितनी वाइब्रेशन हमें फील होती है 3 3 और 3 बोलने पे। फिर हम एबनॉर्मल साइड पे रखेंगे और एबनॉर्मल साइड पे देखेंगे कि वो कितनी वाइब्रेशन फील हो रही है। तो वाइब्रेशन थ्रू ट्रेवल्स थ्रू एयरवे टू द बैक, यू डिटेक्ट इट विद योर हैंड एंड वेरीज विद द लंग टिश्यू डेंसिटी। अब ये इंक्रीज तब होती है जब हमारे पास निमोनिया हो गया, अगेन साउंड को ट्रेवल करने के लिए पाथवे मिल जाएगा, तो निमोनिया में हमारे पास क्या होगा कि फ्रेमिटस जो है इंक्रीज हो जाएगा। जब आप अपनी हाथ के अल्नर साइड पेशेंट की इंटरकोस्टल स्पेस में रखेंगे तो आपको प्रॉपर हैवी वाइब्रेशन फील होगी अगर हम नॉर्मल पर्सन को देख रहे हैं उसकी निस्बत निमोनिया में। इसके अलावा हमारे पास जो फ्रेमिटस है वो डिक्रीज होता है प्लूरल एफियन में, निमोथोरेक्स में और एटिलैक्सेसिस में। इसमें क्या होता है कि वहां पे उसे प्रॉपर हार्ड पाथवे नहीं मिलता साउंड को ट्रेवल करने के लिए, तो हमारे पास फ्रेमिटस जो है वो कम आता है। इस तरह से हम फ्रेमिटस चेक करते हैं। और नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये है हमारे पास रेल्स। रेल्स, अब हमारे पास रेल्स को हम क्रैकल्स भी कहते हैं। अब रेल क्रैकल इस तरह से होता है जैसे फॉर एग्जांपल आपके घर में कोई पैकिंग वाली चीज होती है, उस पर पॉपअप शीट होती है, अगर आप उसे पॉपअप करें तो उसमें एक प्रॉपर एक साउंड आती है, वो अक्सर परफ्यूम के रैपिंग में होती है पॉपअप शीट। फिर इसमें कैसी आवाज आती है क्रैकल में, स्मॉल एयरवे पॉप ओपन आफ्टर कोलैप्स, मतलब ऐसे लगता है कोई चीज टक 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 करके फट रही है जैसे पॉपअप पेपर में फटती है। अर्ली इंस्पायरेटरी होते हैं, लेट इंस्पायरेटरी भी हो सकते हैं ये, और एक्सपायरेटरी भी होते हैं। अब इसके कॉजेज क्या होते हैं कि वहां पे पल्मोनरी एडिमा हो जाता है लंग की बेस पे, तो हो सकते हैं निमोनिया में हो सकते हैं, और अगर इंटरस्टिशियल फाइब्रोसिस हो सकती है तो हमें रियल्स या क्रैकल सुनाई दे सकते हैं। जो हमारे पास आवाज कैसी होती है कि स्मॉल एयरवे पॉप ओपन आफ्टर कोलैप्स। और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूंगी कि मैं इन सारी साउंड्स की आपको प्रॉपरली बताऊं कि किस तरह से आपको सुनाई दे सकती है। फिर हमारे पास नेल क्लबिंग है, ये भी हमारे पास पल्मोनरी फंक्शन से एसोसिएटेड है। तो इसमें जो पल्मोनरी डिजीज है जिसमें हमारे पास नेल क्लबिंग होती है, ब्रोंकिएक्टेसिस होता है, सिस्टिक फाइब्रोसिस होता है, लंग ट्यूमर में होता है, पल्मोनरी फाइब्रोसिस में हो जाता है। इसके अलावा हार्ट डिजीज में साइनोटिक कंजेनिटल हार्ट डिजीज में होता है। अब नॉर्मली क्या होता है कि जो हमारे पास नॉर्मल हमारे हैंड देखें ना, तो हम नेल बेड और नेल प्लेट के दरमियान देखते हैं कि एक प्रॉपर एंगल बनता है, लेकिन जब हमारे पास एक बंदे में क्लपिंग हुई होती है तो ये एंगल बिल्कुल खराब होकर इस तरह से मोर देन 180 का हो जाता है। अब जो नेल क्लबिंग है इसकी मेरे पास एक पूरी वीडियो है, मैं वो आपको उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, उससे आप देख सकते हैं कि नेल क्लबिंग हमारे पास और किन किन डिजीज में हो सकता है। नेल क्लबिंग में बेसिकली होता क्या है, किस तरह से शैमरा ट्रायंगल बनती है, किस तरह से हम उसे देखते हैं, और किस तरह से वो abnormality शो करती है। Thank you so much. If you have any question, you can ask me in comments.